हेलो, कैसे हो साथियों। स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल ड्रीम ऑफिसर पर एक अपडेट के साथ में। अपडेट आप सभी के लिए एक अपडेट नहीं है, जानकारी है, क्योंकि ये जानकारी आप सभी को होनी चाहिए। उसी आधार पर आप अपनी इस तैयारी में लग जाइए। आपके लिए जानकारी है, जूनियर असिस्टेंट जो आपकी 1262 वाली वैकेंसी है उसका आपका रिजल्ट आ चुका है। तो रिजल्ट आ गया है आपका रिटन एग्ज़ाम का। रिटन एग्ज़ाम के बाद अब आपकी टाइपिंग होगी। टाइपिंग के बाद आपका फाइनल कट ऑफ क्या जाने वाली है वही आप सभी के साथ में साझा की जाएगी कि हाँ एवरेज आपकी फाइनल कट ऑफ क्या जाएगी। क्योंकि अभी तो सिलेक्शन आपका हो चुका है लिखित परीक्षा के आधार पर, उसके बाद मेन आपका सिलेक्शन होगा टाइपिंग के बाद। ठीक है, तो बात कर रहे हैं हम आपकी जूनियर असिस्टेंट की भर्ती 1262 वाली। लिखित परीक्षा की कट ऑफ आपकी कितनी आई है। लिखित परीक्षा की कट ऑफ आपकी अनरिजर्व कैटेगरी, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी, इन सभी की जो कट ऑफ आपकी आई थी इसमें 48.25। तो 48.25 पर यहाँ पर इन सभी की कट ऑफ गई। फिर वहीं आपकी एससी कैंडिडेट की गई इसमें 44.25 पर गई थी और एसटी कैंडिडेट की 40.50। वहीं फीमेल कैंडिडेट की जो आपकी गई है वो गई है 47.50 पर। फीमेल कैंडिडेट की ज़्यादातर इसलिए जाती है क्योंकि इन सभी जो फीमेल की होती है मेरिट एक ही लगती है, इनको कैटेगरी वाइज अलग से नहीं डिवाइड किया जाता। इसीलिए महिला कैंडिडेट की ये देख लीजिए इसमें कितनी गई 40.50 पर। ठीक है, अब बात करते हैं आपकी टाइपिंग कब होगी। चलिए कब होगी वो अभी अपडेट नहीं है, मगर जल्द ही आपकी होगी। मगर टाइपिंग के बाद आपकी क्या कट ऑफ रहने वाली है। कट ऑफ आपकी ज़्यादा चेंज नहीं आता है, इतना ही चेंज आएगा, ये समझ लीजिए। अगर आपका अनरिजर्व कैटेगरी ईडब्ल्यूएस और ओबीसी, यहाँ पर लगभग अगर अनरिजर्व कैटेगरी है तो मेन आपका 55 तक अगर आपके बन रहे हैं टाइपिंग के बाद तो आपका सिलेक्शन पक्का है। वहीं आपके ये समझ लीजिए 53 से 55 तक वही ईडब्ल्यूएस हो जाएगा और यहीं तक आपका हो जाएगा ओबीसी। तो ये अगर आपके यहाँ पर बन रहे हैं ईडब्ल्यूएस और ओबीसी में, क्योंकि चलिए इस बार तो आपकी अनरिजर्व कैटेगरी ईडब्ल्यूएस और ओबीसी की समान कट ऑफ दे दी गई है, नहीं तो ज़्यादातर ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की सेम कट ऑफ रहती है। वहीं आपकी एससी जो कैंडिडेट है, एससी कैंडिडेट के लिए अगर आपका 50+ का स्कोर अगर बन रहा है आपका टाइपिंग के बाद तो आप बिल्कुल सेफ़ है। वहीं अगर जो आपका एसटी कैंडिडेट है, एसटी कैंडिडेट के लिए आपका 45+ का स्कोर है तो आप बिल्कुल सेफ़ है। वहीं फीमेल कैंडिडेट जो है ये आपका 50 तक आपका जाएगा। महिला कैंडिडेट में ज़्यादा इतना नहीं आपका उतार चढ़ाव होगा, ज़्यादातर बस कहाँ पर आपका अनरिजर्व कैटेगरी होगा बस, और आपका लगभग ज़्यादा आपका फ़र्क नहीं आने वाला है। यही आपका टारगेट होना चाहिए, इतना आपका टारगेट है अनरिजर्व में तो आपका सिलेक्शन पक्का है। टाइपिंग मेन ज़रूरी है, क्योंकि टाइपिंग जितनी आप ज़्यादा करोगे अच्छे से उतना ही आपको ज़्यादा नंबर मिलेंगे और ज़्यादा आपका इम्प्रूवमेंट हो जाएगा। और यही इस समय आपके लिए ज़रूरी है। सिलेक्शन हो गया है, लास्ट मोमेंट पे है, अगर वहाँ से आना हो तो कितना बुरा लगता है ये आपको नहीं समझना चाहिए, क्योंकि आपको सिलेक्शन लेना है मेन तो। ठीक है, बाकी आप सभी के लिए हर अपडेट के लिए हम आपके साथ में हैं। जो भी आपको जानकारी चाहिए कि हाँ आपको कुछ चीज़ें समझ नहीं आ रही है, जो भी जानकारी चाहिए वो आप कमेंट में पूछ सकते हैं या टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से आप पूछ सकते हैं, सभी जानकारी आपको दी जाएगी। तो यही आप सभी के लिए एक इंडिकेशन दिया है आपको कि आप यहाँ पर ही मत रुक जाइए कि हाँ आपका सिलेक्शन हो गया है अब तो हो ही जाएगा। इसमें आपका सिलेक्शन अभी नहीं होगा, क्योंकि इसमें इतने ही स्टूडेंट नहीं लिए गए जितनी आपकी भर्ती है। इसमें आपके लगभग 2 से ढाई गुना स्टूडेंट लिए गए हैं। तो सभी स्टूडेंट इसीलिए सतर्क होकर अपनी तैयारी में लग जाइए टाइपिंग की, क्योंकि आपकी कट ऑफ यहाँ तक जाएगी और यहाँ तक आपका स्कोर बन रहा है तो आप बिल्कुल सेफ़ है, बिल्कुल सिक्योर है। ठीक है, यही जानकारी थी आप सभी के लिए। जानकारी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ऑन कर दीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद, वंदे मातरम।